Chapter 1. Heritage of India. Introduction. India is a land of ancient culture. Ancient Indian scripture, Vishnu Puran, states, Purpuram Yatsalamagrasya Ima Dreshtam Vadakshana Varsham Tam Bharatanama Bharati Yatsa Sarsati. It means India extends from the Himalaya in north to the Indian Ocean in the south. It is said that new descendants are called Indians. In the beginning of any auspicious ceremony, Bharatvarsh, Bharatkhand, Jambudvi, and Aurora, etc. words are used while taking resolution. Our country is gifted with the natural boundaries, Himalaya in the north and sea in the east, west and south. From all over the world, different countries, mesmerized by the Indian prosperity and came to trade, settled and mingled with Indian culture. Due to mutual exchange, many changes have been seen in our culture. In this way, our heritage is transferred from generation to generation and it is continuously progressing. India. Location and area. It was very vast in ancient time and now area-wise it stands on the 7th rank and population-wise on the 2nd. Rich and varied heritage. Our motherland has bestowed rich and varied heritage to us, so as to the world. Indian culture has been trade-oriented and peace-loving. Sat, Chit and Anand are realized from Indian culture. Besides this, Indian culture prospered with the mutual exchange of different cultures of other countries which came to India and settled here. They have accepted the value. People right from question hoga tumhare class mein tumhare paper mein 2 marks tha sat chit anand isko bataya iska answer yes mein to yahi hoga question paper mein aaya abhi tak sat chit aur anand ka matlab textbook laye ho koi bhi laya sir textbook aaya nikal aaya no हम टीवी में तो ये चैनल आ रहा है चैनल में भी है सत चित आनंद का मतलब ढूंढो यू हैव टू फाइंड यू विल फाइंड फर्स्ट चैप्टर में ही है सत चित और आनंद अपनी जगह बैठ जाए From the beginning of Indus Valley civilization till today have made our country rich and wealthy with their मेरी आंखें तुम्हें नहीं दिख रही थी मैं तुम्हें दिख रहा था तुम्हें नहीं दिख रही
ये जो पोर्शन होता है जहां पे तीनों तरफ पानी होता है उस एरिया को क्या कहते हैं? अब्बास भंडार का लास्ट वार्निंग तुझे पता है वापस वो रिमिक्स होगा उस दिन की तरह। डर रहा है शांति से तुम्हें? Their intellectuality, ability, talent, and skill. Innumerable scholars, thinkers, artists, artisans, say. Rayan, spelling word R-A-I-H-A-N. Zero is not find here. Yeah. Hands down, sir, pata hai sab intelligent. Wo apka hanky hai jab tum kya hai? बताओ उसे किसने फाइन किया? वंदना पता चला कौन? आर्यभट्ट। और क्या क्या फाइन किया था? सीनो हो गया है भंडार का तुमको वापस तो कोई ना बोल दे ना तू पड़ा हो वहां से वहां जगह बैठ स्टैंड अप एंड गो देयर। और इसके बिहेवियर से तुमने रिएक्ट किया तो तुम दोनों को ही बदल दूंगा जगह। अब बोलो स्टैंड अप एंड गो देयर। Let's see, mathematics ki book. Sages, saints, scientists, and historians have contributed to the growth and development of our culture. Culture is a sum of habits, values, customs, traditions, and conduct of lifestyle of human. Meaning of culture. Culture means a way of life. इसकी definition पूछिए refer के अंदर आप। अब ऐसे किसी ने गाला गया पर start किया जैसे ना भंडार का सीन properly भी पूछिए देख। तो ये culture का definition देख चार पांच बार किए थे। कितने बार किए? ऐसे इसमें कितने बार किए? तो ये question आया था? Chapter है ना? It is made of changes that occur in public life. तो इसकी डेफिनेशन तो आती होगी। प्रॉपर डिफरेंट स्टैंड अप बोलो कल्चर की डेफिनेशन तुम्हारे हिसाब से तुमने पढ़ा हो सीधा टेक्स्टबुक लेके आएंगे। अब इस लेक्चर में यही चलेगा वापस। द वे ऑफ लाइफ एक वन वर्ड है उसमें दो मार्क्स एक मार्क्स के लिए कम से कम एक पूरा लाइन लिखना पड़ेगा अच्छे का। एक और सेंटेंस है जर्नी फ्रॉम केव टू हाउस ऐसा कुछ स्टेटमेंट है आपकी टेक्स्ट बुक में जर्नी फ्रॉम केव टू होम या केव टू हाउस। हाउस नहीं केव टू होम है या पता नहीं कुछ ऐसे जाओ चाहता नहीं हूं कि वापस गुस्सा करो तुम मजबूर करो तो फिर कुछ सोच लो। दैट्स इट जाए दो आगे। इस फर्स्ट चैप्टर में मुझे ये बताइए पेपर के अंदर किस टाइप के क्वेश्चंस जितने लोगों ने एसेस करा है एक पेपर भी
कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे उन्होंने पहले पर 10 में से पहला कोई एसएस किया है कि तेरा अपने दोनों में से पूछे बार-बार में एसएस किया है तो ये क्वेश्चन आया होगा अंदर व्हाट इज कल्चर डिफाइन कल्चर कैसे क्वेश्चन आए हैं और एक सेकंड एक सेकंड कल्चरल हेरिटेज और नेचुरल हेरिटेज का डिफरेंस ये फिर उसके बाद कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया हाँ जी इंडिया हाँ जी फिर उसके बाद इनसाइड इंडिया कल्चर कल्चर वाले तो वो हाँ एंशियंट कल्चर बोलो तुम स्टैंड अप कल्चरल हेरिटेज ऑफ गुजरात सोच लो सीधा तुम बोलो भाई एंशिएंट कल्चर के बारे में तुम्हारे आंसर्स तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू अभी टीवी तो बंद हो गई है तुम बोलो स्टैंड अप रयान स्टैंड अप नेचुरल हेरिटेज के बारे में बोलो तुम फर्स्ट चैप्टर में इसलिए तो मैंने तुमको नहीं पूछा तुम सबके स्टार्ट का तो बताया ना मुझे तुम सबके इसका तो पता है मुझे एक महीने हैंडल किया है मैंने अभी कितने दिन हैंडल करना है हमको नेचुरल हेरिटेज तुम उसको नेचुरल हेरिटेज का मतलब बताओ क्या बताए नेचुरल हेरिटेज इतना नहीं ओके टाइम अप वेरी गुड एक्सप्लेनेशन अरे अपोज भाई से नहीं पता चला नेचुरल हेरिटेज में अरे बहुत से अलग समय नेचुरल हेरिटेज का आप दो तीन आज भी इसको मरमा जरमा तो नहीं किया अरे हाँ पढ़ रहे हैं कभी मेरे उस कल मेरे परसों तो चला ना तो पढ़ रहे हैं मुझे हाल रोक दिया सिरा बोलो भाई कुछ सीधा आपको कल्चर हेरिटेज ऑफ गुजरात के बारे में स्टैंड अप अरे गुजरात में जितने भी मंदिर मस्जिद हैं उन सबके नाम लिखने हैं सिर्फ और कुछ नहीं लिखना है अरे मैंने ये नहीं बोला कि बैठा आंसर बोलो मैंने बोला कि ओवरऑल व्यू आपको पता होना चाहिए क्वेश्चन देखिए ये लिखना होता है अंदर फिर एग्जैक्ट आंसर धीरे धीरे याद आ जाएगा पेपर में तुमको जगह का नाम तो बेटा वही भाषा बोलोगे बोलिए अकबर पैलेस ये वाला मुझे डाउटफुल लग रहा है अकबर पैलेस नहीं होगा अकबर फतेहपुर सीकरी और गुजरात में उससे आने लगा है नहीं वो शेकिंग मीनार है यस वो अलग है जामा मस्जिद यस सिट डाउन मतलब टेंपल मॉस्क्यू और फेयर कौन से फेयर होते हैं गुजरात में जब आपको पूछा था क्यों नहीं बोला इसी तरह से आंसर देना है नेचुरल हेरिटेज और कल्चरल हेरिटेज हर्षदीप कल्चरल हेरिटेज के बारे में बोलो अब कल्चरल हेरिटेज बोले क्या बाय द वे मिश्रा जी स्टैंड अप सिट डाउन सर ये फर्स्ट चैप्टर में और दो क्वेश्चन सिट डाउन इतने क्वेश्चन पूछे हैं मार्वल के अंदर भी एसएस में गाला में देख लीजिए इतने कम तो पेपर ना इतने कम तो क्वेश्चन ना पूछे
सॉरी इस चैप्टर के इतने हैं, इस चैप्टर के इतने हैं, इस तरह के यस वो सेकंड चैप्टर में आता है। बाकी के सब अपने अपने हिसाब से आंसर सोचेंगे और तुम्हें जो जो सोच रहे हो तुम मेरे को बताना। इंडिया इज द लैंड ऑफ एंशिएंट कल्चर, ये आंसर है 2 मार्क्स में सेक्शन बी में। तो नेक्स्ट टॉपिक चार है, आपको बताना होगा मुझे। किसी को जो भी पहला पॉइंट याद आए वो बोलेंगे मुझे कि मुझे ये पता चला है। चलो दीर्घा स्टैंड अप, कुछ भी सोचा तुमने इस आंसर के बारे में? सब पेपर में आप भी नहीं होगा बोलो बोलो तेजस। चलिए इस चैप्टर में और को क्वेश्चन वीडियो चुपचाप देखना है। फिर सेकंड अब है ना सब गाला इसके पास है और टेक्स्ट बुक सब लेके आएंगे अब एसएस की, हम इस तरह से थोड़ा डिस्कस करेंगे ओके। और इंग्लिश में भी हम क्वेश्चन आंसर तो डिस्कस कर ही सकते हैं। तो गाला लेके आना, इंग्लिश की बुक लेके आनी है, हम इस तरह से डिस्कस करेंगे ताकि मेरे पास कुछ दिखाने के लिए रहे, अगर उनके पास स्पीकर आ भी गई तो हम फंसे ना। चलिए Social rules and regulations of different societies. It can be said that culture is a total of habits, values, customs, traditions, and ideals leading humans to the highest level. Cultural heritage of India.
Heritage means a valuable gift from our forefathers to us. Indian history is thousands of years old. We say in school that I love my country and I am proud of its rich and varied heritage. In this context, heritage is a precious gift from our motherland to the whole world about mysteries of. अगर ये पूछे बोलने के what is a cultural heritage? Two marks, दो marks में section में पूछेंगे what is cultural heritage? तो exact उसका answer क्या लिखोगे दो line में? बोलो हर्ष ने. आंसर बोलिए इसका कल्चर हेरिटेज भी पूछ दिया दो मार्क्स में. Heritage means whatever we get from our ancestors is heritage. Culture is. Sir, उसका पहला definition भी हमारे forefathers. Forefathers से मिला है वो और हमारे heritage कितना पुराना है मतलब thousand years old है और बड़े बड़े. Of human life. We divide our heritage into two divisions. इसमें से चार पांच मार्क्स में एक ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं natural heritage versus cultural heritage बस. पहले ग्राफ से पहले तुम कुछ टाइटल तो डालोगे ना. हाँ पहले पहले दो दिन तुम इंट्रोडक्शन लिखोगे उसके बाद तो पहला पॉइंट कल्चर हेरिटेज में और पहला पॉइंट नेचुरल हेरिटेज में क्या लिखोगे स्टैंड अप. अगर डिफरेंशिएट ही पूछा चार मार्क्स में स्टैंड अप दूसरा लाइन ये बोलेगा फिर तीसरा लाइन तुम बोलना जो बाद में बोलना.